रोसे चली आज कौन हम खाया यूपी नूडल्स ब्रेड अच्छी सहित थिला ब्रेड नहीं ब्रेड आउ एग बॉयल कर देइथलु तो सब से खाई सारे बर्तन फिर पैकिंग सब चलला आमर छाड़ू आउ कि समय भितर वाटरफॉल टी थिला सेटा को आमे कवर कलु कला पर आमे नेक्स्ट आमे जाउछु कॉफी बगीचा रु आगु बढ़िबू इमू पार्क तापर लवर्स पॉइंट यहाँ कर सारा पर आम बोधे इधर समय सरीज बोधे लगुच काली सकाळ फेर अच्छी ताले 6 दिन टूर थिला फ्रेंड्स आपन तो डे 1 डे 2 डे 3 डे 4 आज चली डे 5 रो वीडियोस आगु आसो तो व्यस्त हूँ वीडियो को फुल देखु आ लाइक सब्सक्राइबटा निश्चित करूँ कहीं आपण मैंने कले सब्सक्राइब मत खुशी लगे आ नुआ वीडियोस अच्छी मोर प्लानिंग अच्छी आहरी सब बहुत सारा तो ठीक अच्छे जोड़ी रुहतु थैंक यू बर्तमान बिट्टू बाबू पूरा जेट भाया चलाऊँ गाड़ीटा को राफेल मानिया पड़ो तो फ्रेंड्स चलतु आम पिला को पचारि बुझा जगह किमिति नागिला प्रथम आमर अच्छा साइड रे संतोष सोई पड़े ना कौन किमिति लगे जगहटा मैंने कौन देखिल से मझे सब झगड़ा फगड़ा हो जाऊँ मुझे जानी पारनी कहीं अच्छा आप प्रकाश तो बुझा प्रकाश कह कौन लगे भल लगे कि नहीं जगहटा संजीव के कौन लगे से पानी जो बसुची सेटा मते भल लागे पानी पूरा चिल्ड पानी अछि गाधेबो जदी वो सजेस्ट करी गाधांतुनी जदी गाधेबो ठंडा ज्वर होबार पूरा फाइनल तो फ्रेंड्स एटा दासिंगबांड रो वाटरफॉलटा बिट्टू बर्तमान किसी कही पारिबनी बिकॉज से ड्राइव करुची इज ड्राइविंग तो ड्राइविंग बेले से टोटल कथा हुए तो ठीक अच्छे कॉफी बगीचार आमको कह केमी लगे कॉफी बगीचार से किसी कॉफी भी तोड़ार सी रखी तार चोरी कर कि कौन कर भगवान जाने तार नहीं कि फिर कॉफीटा फिर प्रोसेस केमी कौन कर सी भी जानी आम जान बैग भी आनी कौन कौन नब बोली कॉफी एटू तो फ्रेंड्स आ गोटे कथा एठी कौन कहले हलदी जोड़ा ओरिजिनल हलदी से माने बिकुचंदी तो आम हलदी अच्छी मुग अच्छी बहुत सारा
जिनस अच्छी जमी सोरिष है धला सोरिष कला सोरिष जोटा कि ओरिजिनल माने कौन सी तादरे ये नहीं माने मिक्स नहीं तो आम ताकू पचारि बुझलु केजी की से माने 120 टका नौकरी हलदीटा किंतु से हलदी आपड़ जदि तरकारी फरकारी पकाउं कि कौन कर तो स्वादटार स्वाद गोटे अलग प्रकार हम तो आम भाभी आणु सेठू किंतु आउरी भी अच्छी जगह सब से जिनस नापी तो ठीक अच्छे आम देखा ना आगे कौट नवा आ मुग भी भल मुग भी थिला तो यू जगार आसिले फ्रेंड्स आपण मैंने भल जिनस भी पाइबे नेचर से मैंने निजे सब करती ढेकी कुटिकी हल्दी से मैंने बनाती तो बहुत भल तो ठीक अच्छे देखिए आगू कौन हो तो फ्रेंड्स आम बर्तमान कॉफी बगीचा दारिंगबाड़ी जाऊँ गोटे अच्छी दारिंगबाड़ी नेचर कैंप जोटा कि एठू 4.3 किलोमीटर्स सेठी आपको सुविधा अच्छी रही खाइबा तो चलतु देखा आगू को कौन अच्छी एटा फ्रेंड्स कॉफी बगीचा दारिंगबाड़ी जी से किसी टिकेट्स बोधे रखिंट पर हेड केतेटा पर हेड 10 टंका पर हेड 5 जन 50 टंका आप देखिपे कॉफी गार्डन दारिंगबाड़ी से माने पर हेड 10 टंका चार्ज कर ठीक अच्छे केते ग्राम अच्छी जी यहाँ कौनटा बोली मर्च एटा रोस्टेड कॉफी बीन्स एटा कॉफी ऑर्गेनिक कॉफी पाउडर यहाँ कौनटा रोस्टेड कॉफी बीन्स तो देखिए गला बेलू जदि हुए नवा तो चलते आगे कॉफी बगीचाटा देखीदे कॉफी ब्लैक पेपर जो कहती तार यहाँ हूँ बोधे लताटा चलतु बुली आसवा कॉफी बगीचा दारिंगबाड़ी ये शीत शीत अनुभूत हो कई जैकेट पिंधु ना मुंडे कैप किछि नाई पूरा बॉडी माने अंडा आउ ब्रेड खाइला परे बॉडीटा जमी एक्स्ट्रा एनर्जी है भाया लगुच बिट्टू तो पूरा आगे आगे चलती तार बिट्टू पूरा बासा ग्लास लगे एपर्यंत किसी गोटे माने भल स्लोगान सी देने जापारे कहीं भूलीगला कि कौन तार कौन मन में अच्छे मुझे जापारे देखते आगे आगे आम चलती संतोष और संजीव देखते विराट बड़ बगीचाटा
आपण मैंने शुणी थे जे उड़ीसार केवल दारिंगबाड़ी ही कॉफ़ी चाष होता है केवल उड़ीसार कौन सी जगह ने केवल दारिंगबाड़ी ही कॉफ़ी चाष हुए ये आपको आउट पाखु देखापी चाहिए कॉफ़ी बहुत गुड़ा है गचरे बहुत हाइट रे अच्छी यहीटा हूँ कॉफ़ी देखले यहाँ हूँ कॉफ़ी एटा तो एमती आम नहीं गले कि माने ये गरा प्रोसेसिंग करा पड़ो न करें कि छिड़े नहीं गले कि लाभ ना एटा प्रोसेसिंग हुए है पर ही एटा रेडी हुए कौन हुए तो मत जना ना खरार सुखे फाड़ कर गुंड करा जाए गुंड भी पाउडर कर गोटा भी पाए देखो सार आगू आस प्रकाश कौन कॉफी गछ देखुची कॉफी तोड़ी देलु ना कौन रे तो फाइन पड़ जीव रे देखो फ्रेंड्स यहाँ हूँ कॉफी केवल ही दारिंगबाड़ी आम ओडिशार माने विख्यात कॉफी चाष दारिंगबाड़ी ठीक अच्छे बहुत भल लगे फ्रेंड्स आ गए जिनस आप देखी विराट बड़ एटा उई हुक्का बोधे विराट बड़टा स्नैक्स भी रुहती बोधे शुणी स्नैक्स हुक्काटा मुझे अवश्य देखी ना तो रही पारती कही होनी देखिए विराट बड़टा एटा पाखापाखि 9 फुट हाइट अच्छे हाँ 12-14 फुट ये हुक्काटा विराट बड़ा फ्रेंड्स देख पारे अपन पूरा व्यू देखुची तो फ्रेंड्स आम किसी शुणते पाइलु जे से कॉफी प्रोसेसिंग भी होउची सेठी टिके जिबा देखिबा सर आगर कॉफी प्रोसेसिंग केମିତି होउची देखिबा जिबा तो चलंतु जिबा एइटी गोटे स्लैप नहीं दिया बढ़िया आछे ना भलो ना एई पटो को आछे एई पटो को आछे एई गछटा नहीं के क्या बा एइटा नहीं प्रोसेसिंग टा देखिबा सेठी सेठी प्रोसेसिंग करी सेठी से माने बिकुथुए भी सब बिकुचन काउंटर जो आपण जो सार पचारिले सेठी एटू प्रोसेसिंग करके एटू बिकुचन बाहर को भी चालान करचन तो फ्रेंड्स चलतु सेठी देखि आसिया किमिति प्रोसेसिंग से माने करचंदी मु कहउथली टिके आगर जे आपण मानको जे आमे छिड़े कि नहीं गले से किछि फायदा हबनी कारण तार किछि गोटे थाए से जिनसटा हला पर ही से जिनस माने आपण पीवा योग्य हुए कॉफी माने चारे पकी कॉफी बनी पीवा योग्य हुए तो से जिनसटा न हला पर्यंत सेटा कौन सी काम को नुह कौन थी प्रोसीजर कौन थी पचार बुझा ସେଇଟା ମୁଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିବି ଯେଉଁମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି ଏଠିକି ଦେଖିବାକୁ ଯେ ପ୍ଲିଜ୍ ଆପଣ ସେଇ ଜିନିଷ କରନ୍ତୁନି ଏମିତି ଖାଲି ତୋଳିକି ହାତରେ ଛିଡ଼େଇକି ଜିନିଷଟାକୁ ନଷ୍ଟ କରନ୍ତୁନି କାହିଁକିନା ବହୁତ କଷ୍ଟଲି ଜିନିଷ ଏଇଟା
ଆଉ ଆମ ଓଡ଼ିଶାର ହେଉଛି ମାନେ ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଗର୍ବର କଥା। ଠିକ୍ ଅଛି, ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖିବା।